अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू अनदर शॉर्ट अनबॉक्सिंग वीडियो। लास्ट वीडियो में हमने इसको इस टॉय का थोड़ा सा रिव्यू प्रोवाइड किया था, तो अनबॉक्स करते हैं। टाइम की शॉर्टेज की वजह से लास्ट वीडियो में अनबॉक्स नहीं थे कर सके, सो लेट्स अनबॉक्स इट। हैप्पी ड्रमर टॉय। ओके चिल, लेट्स। वाह, 3 2 1 टेंशन है। वाह, ज़बरदस्त टॉय है ये, रियली कूल डिज़ाइन। चलो जी, प्ले करते हैं इसको। Very nice toy with the poem Twinkle Twinkle Little Star. Thank you so much. Take care. Allah Hafiz.